तो दोस्तों हमने एक ऐसी थी मेरे पास जो हमने निकाली है, जो कि ओरिजिनल नहीं है लेकिन उसी वैल्यू की है। हम इसमें बैठाएंगे। आपको ध्यान रखना होगा कि ये जो ट्रैक है, ये जो पीएफ होते हैं, ये ख़राब होने के बाद आपका जो साउंड क्वालिटी है वो धीमा पड़ सकता है। इसलिए आपको ये भी चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो ट्रैक जला हुआ है उसके कनेक्ट में ये PF2 लगे हुए हैं। इसको आपको बदलना पड़ेगा, वरना आपका जो IC डाला हुआ है वो जा सकता है। आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ये 2 IC है, इसको बदलना पड़ेगा। ठीक है, अभी हम ये IC इसमें बैठा देंगे। आपको ठीक तरह से इसका ट्रैक रख के इसको बैठाने का है, जो कि सारे ट्रैक चिपकने चाहिए। ठीक है, मैंने एक ओल्ड किट से ये ऐसी निकाले है। आप मार्केट से नहीं खरीद सकते हैं, जिसकी लगभग कीमत है 30 रुपये या 40 रुपये में आपको ये ऐसी मिल जाएगी। ठीक है, आपको ध्यान रखना है कि सारे ट्रैक नीचे आने चाहिए, वरना आपकी ऐसी वर्क नहीं करेगी। ठीक है, आपको पूरी नहीं बैठानी है, जो कि इसी के लेवल में ये बैठानी है, ताकि बाद में इसमें हम स्क्रू कसने वाले हैं वो अच्छी तरह से बैठ सके। ठीक है, तो चलिए हम अभी इसको सोल्डर कर देते हैं। सबसे पहले साइड वाले 2 सोल्डर करते हैं, ताकि वो IC जगह पे फिट रह सके। हमने साइड वाले 2 सोल्डर कर दिए, अभी हम सारे सोल्डर कर देते हैं। तो फिर ठीक है, हमने सारे सोल्डर कर लिए। सोल्डर करने के बाद आपको इन ट्रैक में से आपको एक कैंची या इस सुई से मदद से आपको इस तरह से करना है, क्योंकि अगर वहाँ से कोई ट्रैक शॉर्ट हुआ हो रहता है जो आपके IC को ख़राब कर सकता है। ठीक है, और जो हमारे यहाँ पे ट्रैक जल गया था, इसके वजह से हमने यहाँ से यहाँ पर एक जंपर लगाया है। ठीक है, अभी हम इसको चेक करेंगे, चेक करके आपको दिखाएंगे। तो हमने वो बचे हुए 2 कैपेसिटर थे वो भी चेंज कर दिए। अभी हमने ये चालू करके देख लिया है, जो कि यहाँ से सप्लाई लेके, तो इसमें से आवाज़ आ रही है।